हेलो गाइस, आई एम हितेश त्रिपाठी एंड आई एम योर इंस्ट्रक्टर फॉर दिस होल कोर्स सी प्लस प्लस ट्यूटोरियल्स फॉर बिगनर्स। सो इन डे 7 ऑफ टुडेज वीडियो वी आर गोइंग टू स्टडी व्हाट आर पॉइंटर्स इन सी प्लस प्लस एंड वी विल आल्सो सी व्हाट इज पॉइंटर टू पॉइंटर इन सी प्लस प्लस एंड देन इन द एंड वी विल डू सम प्रोग्राम्स। ओके, सो पॉइंटर्स को बहुत हाइप बना रखा है, आज से बात नहीं रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। सो Before this, let's see what is Newton School and what they are doing for you. So, Newton School is basically a e-learning platform, okay, in which they are providing you courses for being a full stack developer and also for learning different programming languages and data structures, okay. By this, they are training you for companies like ThoughtWorks, Topper, 7-Eleven, Meesho, Unacademy. And they also have tie up with almost 300 companies of India, okay, जिसपे वो आपको place करवाते हैं after training of 6 months of full stack development and data structures and other courses, okay. And they also have a pay after placement program under which you don't need to pay a single penny जब तक आप किसी company में place नहीं हो जाते हो under a package of at least 5 lakh CTC, okay. So, which is also a good thing. Only thing you need to do is come on their website and check their pay after placement program. Okay. So, check at least once and then decide it for yourself. Now, these days they also have a initiative known as Launchpad. Under this, they are providing you free courses. Yes. Almost free courses hain iske andar mein for all the programming languages. Here you can see. For all the programming languages and like data structures and development, so you can also learn for free from here. Okay, all you need to do is just come and sign up in their website and choose the best for you. Okay, just go under this and just select courses for yourself, either paid or free ones, and just start learning. Okay. And you can also go under playground section and do some quizzes and code here. They have also provided you IDE. So just come and explore their website and find out whatever is best for you. Okay. Fine. So let's move towards our. Okay. So let's start with pointers. What are pointers? First question aata hai. What are pointers? So pointers are also a data type. Okay, pointer भी तुम्हारे एक data type है, ठीक है। अब data type जो हमने पहले पढ़े थे, ठीक है, like integer, string, blah blah, उसी की तरह pointer भी एक data type है, ठीक है। Main difference क्या है इन दोनों में, कि जो हमारे previous data types थे वो कोई value store करवाते थे, but pointer here store address of values, address of value, some value, ठीक है। अब address से what do you mean by address है? Suppose तुमने अपने program में कई सारे variables ले रखे हैं, ठीक है, integer, string, blah blah, उन सब को तुमने क्या रखा है? कोई value। अब तुमने जब अपना compile किया program, तो क्या होगा कि वो एक RAM होगी तुम्हारी, ठीक है? RAM में तुम्हारे जितने भी variables हैं, उन सब को एक storage space provide होगा, ठीक है? जहां पे वो स्टोर होंगे, अपनी वैल्यू स्टोर करेंगे। अब रैम में उन्हीं का कुछ एड्रेस होगा, सपोज, ठीक है, तुम्हारे एक इंटीजर वैल्यू है a इक्वल्स टू 10, ठीक है। अब क्या होगा, उसका एक एड्रेस होगा रैम में। सो यहां पे एड्रेस से मीन क्या है? वही एड्रेस, ठीक है। तो पॉइंटर क्या करता है? वही एड्रेस स्टोर करवाता है किसी भी डेटा टाइप का, इंटीजर, स्ट्रिंग, एरे, एरे हमने पढ़ी नहीं है, किसी का भी, ठीक है। सो दैट इज पॉइंटर। नाउ इट इज क्लियर व्हाट इज पॉइंटर, ठीक है। नाउ सेकेंड थिंग इज हाउ डू वी यूज पॉइंटर, और पॉइंटर को यूज करने का सिंटेक्स क्या है ना? फाइन, पॉइंटर को यूज करने का सिंटेक्स, वी हैव टू थिंग्स इन पॉइंटर, ठीक है। वन थिंग इज एंड या एम्परसेंड, यू कैन से, एंड सेकेंड थिंग इज स्टार या यू कैन से एस्टेक्स। ओके, फाइन।
So as there is written, there are two things in pointer and ampersand and stars. Fine. So how do we, पहले हम देखते हैं सिंटेक्स ऑफ पॉइंटर, ठीक है, एंड देन वी विल एट द एंड हम प्रोग्राम देखने वाले हैं तो उसका कोई इश्यू नहीं है. फाइन. सो हम एक डेटा टाइप है, सबसे पहले तो हमें एक डेटा टाइप के लिए एक वेरिएबल डिफाइन करना होगा. सो व्हाट डू वी डू इज, हम सबसे पहले तो हमें ये लिखते हैं कि हमें किस टाइप का डेटा टाइप का एड्रेस स्टोर करवाना है. लाइक फॉर सपोज यू हैव सम इंटीजर इंट a is equals to 10 और तुम्हें इसका एड्रेस स्पेस एड्रेस स्टोर करवाना है. सो व्हाट यू विल डू इज यू विल टेक अ पॉइंटर ऑफ टाइप इंट. सबसे पहले क्या लिखोगे, डेटा टाइप, फिर उसके आगे एस्टेरिस्क, ठीक है. इट मींस यू हैव डिफाइंड अ पॉइंटर व्हिच विल स्टोर एड्रेस ऑफ सम डेटा टाइप इंटीजर डेटा टाइप, ठीक है. फिर एक वेरिएबल फॉर सपोज p फॉर पॉइंटर, ओके. अब तुम्हें एड्रेस स्टोर किसका करवाना है, a का. सो यू विल सिंपली राइट एड्रेस ऑफ a. नाउ तुमने ये क्या किया, तुमने एक पॉइंटर टाइप वेरिएबल बनाया p जिसपे तुमने a का एड्रेस स्टोर करवा दिया, ओके. सिंपल सा सिंटेक्स है, जहां पे एड्रेस क्या होता है या एम्परसेंट का मतलब क्या होता है, एड्रेस ऑफ, ठीक है, एड्रेस ऑफ सम वैल्यू, जो भी तुम इसके आगे लिखोगे, एड्रेस ऑफ सम वैल्यू और वेरिएबल, ओके. एंड स्टार का मतलब क्या होता है, स्टार का मतलब अभी मैं बताता हूं, ठीक है. स्टार का मतलब बताता हूं, स्टार को तुम यू कैन सिंपली से डी रेफरेंस ऑपरेटर अभी के लिए, ठीक है. फाइन, तुमने इतना जान लिया कि हम अगर एक पॉइंटर बनाना चाहते हैं तो हम ऐसे बना सकते हैं, ठीक है. फाइन. अब सपोज सेकेंड थिंग कि तुम्हें कोई पॉइंटर पता है या फिर यू नो एड्रेस ऑफ सम वेरिएबल, कोई एक वेरिएबल है ए, उसका तुम्हें एड्रेस पता है, ठीक है. वेरिएबल ए का, वेर ए का एड्रेस है बी, बट यू डोंट नो व्हाट इज द वैल्यू एट एड्रेस बी, ठीक है. ये बी एड्रेस है बट तुम्हें यहां पे वैल्यू क्या स्टोर्ड है ये नहीं पता. एट दैट टाइम यू यूज एस्टेरिस्क, ओके. सो एस्टेरिस्क का यूज हमें कहां कहां करना है, पहली बात जब हम पॉइंटर वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तब यहां पे एस्टेरिस्क. एंड सेकेंड यूज ऑफ एस्टेरिस्क इज फॉर आस्किंग आउट वैल्यू, ठीक है. वैल्यू हमें पता करनी है अगर किसी एड्रेस में तो एस्टेरिस्क का यूज करते हैं. और एम्परसेंड का यूज कहां पे करते हैं, सिंपली एड्रेस, अगर किसी भी वेरिएबल का हमें एड्रेस पता करना है तो हम एम्परसेंड का यूज करते हैं, ठीक है. तो सिंपल सा ये रट लो, दिमाग में बिठा लो, एम्परसेंड इज फॉर एड्रेस एंड एस्टेरिस्क इज फॉर वैल्यू, ठीक है. नाउ वी हैव सम एड्रेस बी एंड वी हैव टू फाइंड आउट व्हाट इज द वैल्यू एट एड्रेस बी. सो व्हाट वी विल सिंपली डू इज वी विल राइट एस्टेरिस्क ऑफ बी एंड दिस विल गिव वैल्यू एट बी. इसका मतलब ये होता है, और यू कैन से दैट यू आर डी रेफरेंसिंग दिस एड्रेस. डी रेफरेंसिंग मीन्स सिंपली यू आर फाइंडिंग आउट एट वैल्यू एट सम एड्रेस, ओके. दैट्स व्हाई एस्टेरिस्क इज डी रेफरेंस ऑपरेटर, और यू कैन ऑल्सो कॉल एस्टेरिस्क एज वैल्यू एट ऑपरेटर, ओके. एस्टेरिस्क वैल्यू एट ऑपरेटर एंड ये ampersand address of, okay. So now we know what is pointers and how we can declare a pointer and how we can use a pointer, okay. More about pointer हम अपने प्रोग्राम में देखेंगे अभी सारे यूज करके, तो हमें और क्लियर हो जाएगा, ठीक है. फाइन. सेकेंड थिंग वी वॉन्ट टू चेक इज वॉट इज, ओके. सेकेंड थिंग इज What is pointer to pointer? Generally क्या होता है, हम pointer तक यूज करते हैं, और pointer to pointer कभी कभी पूछ लिया जाता है कहीं पे, या फिर तुम्हारी नॉलेज चेक करने के लिए कि तुम्हें पता है कि नहीं, है ना, इसलिए पूछा जाता है. और generally हमें इसका यूज बहुत कम करते हैं, ठीक है. So pointer to pointer अगर नेम सजेस्ट ही कर रहा है, that pointer to pointer is something which is pointing towards a pointer.
मान लो ये तुम्हारा कोई एक पॉइंटर है पी, और ये तुम्हारा क्या कर रहा है किसी ए वेरिएबल के, ये ए वेरिएबल के एड्रेस को पॉइंट कर रहा है। तो तुमने एक पॉइंटर टू पॉइंटर बनाया पीपी, और ये जो पॉइंटर टू पॉइंटर है ये तुम्हारे पी को पॉइंट कर रहा है। ओके, पी को इन द सेंस एड्रेस ऑफ पी को पॉइंट कर रहा है। ओके, सो सिंपली पॉइंटर टू पॉइंटर इज सम वेरिएबल विच इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स द एड्रेस ऑफ सम अदर पॉइंटर। ओके, विच इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स एड्रेस ऑफ सम अदर वेरिएबल। ध्यान से सुनना ये लाइन, फिर से बोल रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं। पॉइंटर टू पॉइंटर इज सम वेरिएबल डेटा टाइप, पॉइंटर टू पॉइंटर इज सम डेटा टाइप विच इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स एड्रेस ऑफ सम पॉइंटर विच इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स एड्रेस ऑफ सम अदर वेरिएबल। ओके, ये डायग्राम से स्पेशली क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नाउ हमें ये पता चल गया व्हाट इज पॉइंटर टू पॉइंटर, हाउ डू वी डिक्लेयर इट। हम पॉइंटर को कैसे करते थे, इंट लिखते थे और एक एस्ट्रिक्स लिखते थे, इससे हमें पॉइंटर पता चल गया। अब फॉर पॉइंटर टू पॉइंटर व्हाट वी विल डू इज वी कैन से कि हमें एक पॉइंटर लेना है और हमें उसका भी पॉइंटर लेना है, पॉइंटर का पॉइंटर, ठीक है, पॉइंटर का पॉइंटर। इट मींस दिस इज द सिंटैक्स फॉर पॉइंटर टू पॉइंटर, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा, ये तुमने डेटा टाइप पॉइंटर टू पॉइंटर डिक्लेयर किया और उस पर एक वेरिएबल ले लिया पीपी। नाउ यू नीड टू स्टोर एड्रेस ऑफ सम पॉइंटर, सो यू विल सिंपली राइट एम्परसेंड पी। अब ये जो चीज हमने ऊपर डायग्राम में बनाई है, ये चीज हमने यहां पे डिक्लेयर कर दी। नाउ पीपी हैज एड्रेस ऑफ पॉइंटर पी विच हैज एड्रेस ऑफ पॉइंटर विच हैज एड्रेस ऑफ वेरिएबल ए। ओके, सो दिस इज पॉइंटर टू पॉइंटर, सिंपल, ठीक है। नाउ इन दिस केस लेट से यू हैव सम वैल्यू, यू हैव सम एड्रेस पी, और तुम्हें फाइन यू हैव सम पॉइंटर टू पॉइंटर पीपी। ओके, और तुम्हें ये पता करना है कि इस पे क्या वैल्यू होगी। ये जो पॉइंटर है पीपी, पॉइंटर टू पॉइंटर है, ये जिस पॉइंटर को पॉइंट कर रहा है, ओके, दिस पॉइंटर पीपी, ये जिस पॉइंटर को पॉइंट कर रहा है पी, उस पॉइंटर पे वैल्यू तुम्हें फाइंड आउट करनी है। ओके, सो हम सिंपली पॉइंटर पे वैल्यू के लिए क्या लिखते थे, वैल्यू एट ऑपरेटर, और यहां पे वेरिएबल है ना, यहां पे वेरिएबल जो भी एड्रेस है, सॉरी बी पे एड्रेस था। ओके, सो व्हाट वी कैन राइट इन दिस केस इज वैल्यू एट सम पॉइंटर पी, इससे हम इजिली निकाल सकते हैं वैल्यू एट पी, दिस इज सिंपली वैल्यू एट पी। इससे क्या हुआ, ये जो हो गया तुम्हारा वैल्यू एट पी, अब इस पे आ गया ये एड्रेस है ना, एड्रेस ऑफ ए, ये एड्रेस तुमने कहां किया, यहां पे लिख दिया। अब इस एड्रेस पे वैल्यू तुम्हारा ये पॉइंटर निकाल देगा। तो सिंपल है पॉइंटर टू पॉइंटर, सिंपल इन द सेंस कि ज्यादा कहीं पे यूज नहीं होता, और अगर ये नहीं आया तो इस पे कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। वी जस्ट हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज पॉइंटर्स, एंड नाउ एज वी नो व्हाट आर पॉइंटर्स एंड पॉइंटर टू पॉइंटर क्या होते हैं, नाउ वी विल सिंपली सी प्रोग्राम। ओके, सो अब चलते हैं अपने आईडीई में। फाइन, हम आ गए अपने न्यूटन स्कूल के आईडी में, ठीक है। सो यू कैन सिंपली एक्सेस इट फ्रॉम वेयर, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, जाओ स्टार्ट नाउ फॉर फ्री में जाओ और प्लेग्राउंड सेक्शन में जाके अपने आईडी में आओ। सो टुडे वी आर प्रोग्रामिंग फॉर पॉइंटर्स इन सी प्लस प्लस, ठीक है। सो वी विल राइट अवर बेसिक स्ट्रक्चर, मैं ऑब्वियसली नॉट गोइंग टू टेल यू इन एवरी लेक्चर, टाइम वेस्ट मतलब वीडियो का टाइम साइज नहीं बढ़ाऊंगा, ठीक है। सपोज वी हैव सम वेरिएबल एक्स विच हैव स्टोर्ड वैल्यू 10, ओके, हमारे पास एक वेरिएबल है एक्स जिसपे कोई वैल्यू 10 स्टोर्ड है। नाउ
we have to initialize a pointer or declare a pointer. ठीक है, declare a pointer. तो हमने क्या किया, एक हमें int type की value का address store करवाना है, तो हमने int star या asterisk एक वैल्यू ली y और उस पे स्टोर करवाया एड्रेस ऑफ x. ओके, तो अब हमारे पास क्या है, y पॉइंटर पे एड्रेस ऑफ x है. नाउ लेट्स प्रिंट व्हाट इज द एड्रेस. तो अगर हमने y प्रिंट किया तो देखो हमें रन करने पे मिलता क्या है, फर्स्ट थिंग तो जो हमारा सिस्टम का रैम है उस पे जो x है, x इज इक्वल टू 10 है, वो इस एड्रेस पे स्टोर्ड है ना, क्योंकि y पे हमने क्या स्टोर करवाया, एड्रेस. ओके, तो वो इस एड्रेस पे स्टोर्ड है. अब इफ वी प्रिंट वैल्यू एट एड्रेस y, y पे हमारे पास क्या था, सिंपली एक एड्रेस है ना, y पे एक एड्रेस हमने स्टोर करवाया और जो एड्रेस है वेरिएबल x का. ओके, तो अगर अब हम इसी एड्रेस पे वैल्यू जानना चाहते हैं तो व्हाट वी विल सिंपली डू इज वैल्यू एट ऑपरेटर एट y. Now if we run this, it will simply print 10. Okay, so जो भी address था उस पर 10 print हो गया. Now if I write this like this, address of variable x y, ये जो endl होता है यहां पर मैंने use किया, ये backslash n के जैसे भी use करता है. सो फॉर लाइन ब्रेक, मतलब आउटपुट को डिफरेंट लाइन में प्रिंट करने के लिए वी सिंपली यूज बैक स्लैश एन अंडर इनवर्टेड कॉमास. ठीक है, एंड देन वी विल राइट सी आउट वैल्यू एट एड्रेस वाई विल बी सिंपली इक्वल्स टू एस्ट्रिक्स वाई. देखना, ठीक है, तो अब अगर हम ये कर देते हैं तो हमें सिंपली जो भी हमारा वो तो मिल जाएगा, एड्रेस ऑफ वेरिएबल एक्स इज दिस एंड वैल्यू एट एड्रेस वाई, जो कि ये एड्रेस है वो कितनी है 10. तो दिस इज सम पॉइंटर. अब अगर तुम ये जो इस ये एड्रेस है वो ऑब्वियसली तुम्हारे प्रोग्राम में जब तुम प्रोग्राम करोगे तो अलग हो सकता है, क्योंकि स्टोरेज स्पेस अलग हो सकता है, वो तो तुम्हारे सीपीयू के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कहां पे स्टोर करवाता है. ठीक है, फाइन. सो नाउ वी नो पॉइंटर, what is a pointer and how we use pointer. अब अगर हमें pointer to pointer का program बनाना है तो I refer कि तुम लोग अपने मन से करो, मैं एक example सा दे देता हूँ. ठीक है, we have declared pointer to pointer z और उस पर हमने store करवाया address of variable y. now if we will print z we will get address of address x. ठीक है, address of address x, तो हमें ये क्या मिल गया, अब हमें ये जो एक y ये एड्रेस था, ठीक है, इसका एड्रेस मिल गया हमें कि ये जो एड्रेस है वेरिएबल x का वो यहां पे स्टोर्ड है. ठीक है, अब वी नीड टू फाइंड वैल्यू एट दिस एड्रेस. ठीक है, तो वी विल सिंपली प्रिंट वैल्यू एट z एंड यू विल सिंपली प्रिंट वन लाइन ब्रेक ताकि हम डिफरेंस ले पाए. ओके, सो दो बार वैल्यू एट यूज करने का मैंने मतलब बताया था आप लोगों को, है ना. अब ये हुआ क्या, सपोज ऐसे था कुछ और ये 10 वैल्यू है, ठीक है, किसी वेरिएबल एक्स की, और यहां पे कोई इसका कोई एड्रेस है 100. ठीक है, ये 100 कहां पे स्टोर है, यहां पे मान लो ये 100 यहां पे स्टोर है और ये वेरिएबल y है. ठीक है, और इसका एड्रेस मान लो कुछ है 200, है ना, और हमने पॉइंटर टू पॉइंटर में क्या स्टोर करवाया है, ये 200 इसका एड्रेस और ये चीज जो है ये z है. ठीक है, अब हमने क्या डीरेफरेंसिंग का मतलब सिंपली क्या होता है, तुम बैकवर्ड्स जा रहे हो. ठीक है, तुम क्या कर रहे हो, एक बार डिफरेंट रेफरेंसिंग यूज की, तुम यहां पे आए 100 मिला उसे, दोबारा गए जब डी रेफरेंसिंग तो उसे 10 मिल गया. ठीक है, तो तुम इसको ऐसे सिंपल वे में समझ लो. सो थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.
Again, if you haven't checked Newton School yet, just go to their website and check these amazing courses provided by them. And obviously, you have to do it for yourself if you want to do. Okay, just log in to Launchpad and check these free courses. And if you want to get trained for placement purposes, check their pay after placement program. Okay, just come here and explore this website and get the most out of it. Thank you guys for watching. If you haven't subscribed this channel, subscribe this channel and like this video.